Hello friends, again I am here with a new chapter, The Happy Prince. Now in this chapter we will read about a prince. Once he was happy, but now he is, when he became the statue, he is sad. Firstly, read the chapter and find out what makes him sad. The Happy Prince was a beautiful statue. Now who is Happy Prince? A beautiful statue. He was covered with gold, and he is totally covered with gold. He had sapphires for eyes. Sapphires means neelam. Sapphire means a very precious stone, and a ruby in his sword. And a ruby. Ruby is also name of a precious stone. In Hindi we can say maadikya. Okay? Means he had sapphire for eyes. Means for both the eyes. There is sapphires and a ruby in his sword. Why did he want to part with all the gold that he had and his precious stones? Why did he want to part with all the gold? What makes him to part with all his gold and his precious stones? Aur jo uske precious stones the, usse wo part kyon hua? Kaisa? What? ऐसी क्या इंसिडेंट हुआ कि उसने सारे गोल्ड और अपने प्रेशियस स्टोन से उससे अपने को अलग कर लिया. लेट्स रीड एंड फाइंड आउट. हाई अबव द सिटी ऑन अ टॉल कॉलम. ना टॉल कॉलम मीन्स हाई अबव द सिटी. सिटी से भी हाई. ऑन अ टॉल कॉलम मीन्स सिटी से भी ऊपर. एक लंबा टॉल कॉलम है, पिलर की तरह. इन अ स्क्वायर In a square shape stood a statue of the happy prince. There is a statue of the happy prince on the tall column. He was gilded all over with thin leaves of fine gold. He is gilded means he is totally covered with thin leaves of fine gold. जो उस prince के statue को cover करने के लिए leaves बनाए गए हैं, और वो leaves क्या हैं? They are totally made of gold. For eyes he had two bright sapphires. और eyes के लिए क्या है? Two bright sapphires, नीलम है. And a large ruby, red ruby glowed on his sword hilt. Sword hilt means on the handle of sword there is a red ruby. Ruby is again a precious stone. One night there flew over the city a little swallow. One night a little swallow, swallow is a kind of bird. It flew over the city. It came in the city. His friends had gone away to Egypt six weeks before. और उसके जो friends हैं, वो 6 weeks before Egypt वापस जा चुके हैं. But he had stayed behind. He had left behind. Then he decided to go to Egypt too. And now he decided to go to Egypt too. Means उसके friends 6 weeks पहले जा चुके हैं, but वो क्या रह गई? वो पीछे छूट गई. And now he is also deciding to go to back to Egypt and to join his friends. All day long he flew, and at night time he arrived at the city. All day he flew. सारे दिन वो उड़ती रही. एंड एट नाइट ही अराइव्ड एट द सिटी. एंड एट नाइट ही अराइव्ड एट द सिटी ऑफ हैप्पी प्रिंस. वेयर शैल आई पुट अप ही सेड वेयर शैल आई पुट अप मीन्स वेयर शैल आई सिट. ना मुझे कहाँ बैठना चाहिए? आई होप द टाउन हैज मेड प्रिपरेशन. मुझे लगता है कि इस टाउन ने मेरे आने के लिए प्रिपरेशन किया है. देन ही सॉ द स्टैचू ऑफ द टॉल कॉलम. देन शी सॉ द स्टैचू ऑन द टॉल कॉलम. हाँ, तभी उसने क्या देखा? वो जो हैप्पी प्रिंस का स्टैचू था उस टॉल कॉलम पर. ही सॉ दैट. आई विल पुट अप देयर. ही क्राइड आई विल सिट अप देयर. It is a fine position with plenty of fresh air. ये यहाँ पे बैठना एक बहुत अच्छा position होगा, because I will feel here the fresh air. So he alighted just between the feet of the happy prince.
So after this, she sat down. She keep herself between the feet of the happy prince. "I have a golden bedroom," he said softly to himself as he looked around. उसने चारों तरफ देखा और फिर क्या कहा अपने से कि आई हैव अ गोल्डन बेडरूम, कि मुझे मुझे अब क्या मिल गया, आज मुझे एक गोल्डन बेडरूम मिल गया. वाई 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 शी वाई ही वॉज सेइंग दिस बिकॉज द कॉलम एंड प्रिंस वॉज मेड ऑफ गोल्ड एंड सी सैट अप देयर सो एंड एट द नाइट शी वॉज गोइंग टू स्लीप देयर दिस बिकॉज ऑफ दैट ही सेइंग दैट ही गॉट द गोल्डन बेडरूम एंड ही प्रिपेयर to go to sleep, but just as he was putting his head under his wings, a large drop of water fell on him. ठीक है, means and he prepared to go to sleep. अब वो क्या तैयारी करने लगा, सोने की तैयारी करने लगा. बस just as he was putting his head under his wing, जैसे ही वो अपने हेड को अपने विंग्स के अंदर करके सोने जा रहा था, अ लार्ज ड्रॉप ऑफ वॉटर फेल ऑन हिम, उसके ऊपर क्या गिरा, अ लार्ज ड्रॉप ऑफ वॉटर. व्हाट अ क्यूरियस थिंग, ही क्राइड व्हाट इज दिस व्हाट अ क्यूरियस थिंग, ये क्या चीज है, क्या है ये, व्हाट इज दिस, देयर इज नॉट अ सिंगल क्लाउड इन द स्काई, द स्टार्स आर क्वाइट एंड ब्राइट and yet it is raining, na? There is not a single cloud in the sky, na? Kya keh raha hai? Ki sky is very very clear, there is no single cloud in the sky and the stars are quite clear and bright, means stars are also twinkling there, it is very clear atmosphere, yet it is raining, iske bawajood bhi barish ho rahi hai. Then another drop fell. Then again another drop fell on her. What is the use of a statue if it cannot keep the rain off? Na? What is the use of, he said. क्या कहा फिर उसने, what is the use of a statue? अगर ये मुझे रेन से नहीं बचा सकती, ये रेन को मुझसे दूर नहीं रख सकती, तो इसका क्या यूज है? I must look for a good chimney pot. अब मुझे अपने को सेव करने के लिए, अपने को बारिश से बचाने के लिए क्या क्या ढूंढना पड़ेगा, एक चिमनी पॉट, एंड आई विल बी सेफ देयर. एंड ही डिटरमाइंड टू फ्लाई, बट बिफोर ही हैड ओपन्ड हिज विंग अ थर्ड ड्रॉप फेल, ना? एंड ही डिटरमाइंड टू फ्लाई, और जैसे ही वो उड़ने के लिए तैयार हुई, बट बिफोर ही हैड ओपन्ड हिज विंग, इससे पहले कि वो अपना विंग खोलती, अ थर्ड ड्रॉप फेल एंड ही लुक्ड अप, एक तीसरी बूंद उसके ऊपर गिरी, अ थर्ड ड्रॉप फेल ऑन हर एंड ही लुक्ड अप, उसने ऊपर उठकर देखा एंड सॉ, आ व्हाट डिड ही सी, ओ उसने ऊपर देखा तो क्या देखा उसने, व्हाट डिड ही सी, द आईज ऑफ द हैप्पी प्रिंस वर फिल्ड विद tears, na? It was not the drop of rain, it was the tears of the happy prince. Happy prince eyes were filled with the tears and tears were running down his golden cheeks, na? Uske golden cheeks pe kya ho rahi thi, tears running down, beh ke aa rahi thi. His face was so beautiful in the moonlight that the little swallow was filled with pity, na? His face was looking so beautiful in the moonlight, then the little swallow was filled with pity. किससे भर गई, वो दया से भर गई, क्योंकि वो he was so beautiful and in the moonlight it is also looking very beautiful, still it is crying, it filled the swallow with the pity. Are you, he said, who are you, I am the happy prince. So statue ne kya kaha, I have the happy prince, why are you weeping then, asked the swallow, you have quite drenched me, na? Why are you weeping then, tumhara naam happy prince hai, means happy prince,
And also you, although you are weeping, why you have quite drenched me. Drenched means wet kar diya. Tumne mujhe puri tarah se wet kar diya, geela kar diya. When I was alive and had a human heart, answered the statue. Now statue is answering the question of swallow, why he is crying. When I was alive and had a human heart. Jab main alive tha, main ek human being tha aur mere paas kya tha? Human heart. I did not know what tears were. I don't know what the tears were. What the tears were means I don't know sorrow, I don't know suffering, I don't know sadness. Because I was prince and I was living happily. For I lived in the palace and I was living in the palace where sorrow is not allowed to enter. And in the palace there is no sorrow, no suffering, no sadness. We are totally happy. My cold tears called me the happy prince and happy indeed I was. My cold tears, jo mere cold tears the, jo mere court mein jitne bhi log rehte the, ministers and servants, they used to call me happy prince and a happy indeed I was. And I was also very happy. Wo mujhe happy prince kehte the aur vastav mein main bahut happy tha. So I lived, indeed I was. So I lived and so I did. So I lived in happiness and I died in happiness. And now that I am dead, they have set me up here so high that I can see the ugliness and all the misery of my city. Again he is saying, and now that I am died. Jab meri death ho gayi. They have set me up here so high. तो उन्होंने मुझे यहाँ पर इतने ऊपर लगा दिया, मेरी स्टैचू के इतने ऊपर सेट कर दिया, फिक्स कर दिया, that I can see the ugliness and all the misery of my city. And from here I can see the ugliness and misery of my city. Means ugliness means जो भी खराबियां हैं मेरी सिटी में, जो भी bad things हैं और जो भी सैडनेस है, सोरो है मेरी सिटी की, मैं उन्हें देख सकता हूँ, प्रॉपरली देख सकता हूँ. एंड दो माई हार्ट इज मेड ऑफ लीड, येट आई कैन नॉट चूज बट वीप. एंड दो माई हार्ट इज मेड ऑफ लीड, और जैसा कि मेरा हार्ट जो है वो लीड का बना हुआ है. लीड मीन्स, लीड इज अ काइंड ऑफ मटेरियल, मीन्स शीशे का बना हुआ है. बट आई कैन नॉट चूज बट weep. So I cannot do anything but I can only weep. What is he not solid gold? Said the swallow to himself. He was too polite to make any personal remark. What is he not made solid gold? Said the swallow to himself. Kya wo tumhara jo heart hai wo solid gold ka nahi bana hua hai? He was too polite. Wo इतना पोलाइट था टू मेक एनी पर्सनल रिमार्क्स. वो उसकी स्टोरी सुनकर इतना पोलाइट हो गया, इतना दुखी हो गया टू मेक एनी पर्सनल रिमार्क. फॉर अवे कॉन्टिन्यूड द स्टैचू इन अ लो म्यूजिकल वॉइस. कॉन्टिन्यूड द स्टैचू इन अ लो म्यूजिकल वॉइस. देन अगेन स्टैचू कॉन्टिन्यूड टू say in low voice, far away in a little street. यहां से थोड़ी दूर एक छोटी सी स्ट्रीट में, there is a poor house. ना, there is a poor house. क्या है? एक बहुत ही poor house है. One of the windows is open and though it I can see a woman seated at the table. Now very far away in a little street there is a poor house. One of the window is open of that house and through the window
I can see a woman seated at a table. एक वूमेन को मैं देख सकता हूं जो टेबल पर बैठी हुई है. हर फेस इज थिन एंड वॉर्न. उसका फेस कैसा है? पतला सा है. और वॉर्न मीन्स बहुत रफ हो गया है. एंड शी हैज कोर्स रेड हैंड. उसका जो फेस है थिन है, बहुत सैड है. एंड जो उसका हाथ है, एंड हर एंड शी हैज कोर्स रेड हैंड, और उसके हाथ जो है एकदम लाल हो गए हैं, रफ हो गए हैं. एंड ऑल ऑल प्रिक्ड बाय द नीडल्स. क्यों क्यों ऐसे हो गए रफ एंड रेड? ऑल प्रिक्ड बाय अ नीडल, क्योंकि वो पूरे नीडल से पूरे चुभे हुए हैं. फॉर शी इज अ सी मिस्ट्रेस. क्यों? बिकॉज शी इज अ सी मिस्ट्रेस. सी मिस्ट्रेस मीन्स शी इज अ टेलर. शी इज एम्ब्रॉयडरिंग फ्लावर्स ऑन अ सैटन गाउन फॉर द लवलीएस्ट ऑफ द क्वींस मेड्स ऑफ ऑनर टू वियर एट द नेक्स्ट कोर्ट बॉल. शी इज एम्ब्रॉयडरिंग फ्लावर्स ऑन द सैटन गाउन. वो एक सैटन गाउन पे फ्लावर्स की एम्ब्रॉयडरी कर रही. फॉर द लवलीएस्ट ऑफ द क्वींस मेड्स, जो क्वींस हैं उनकी मेड्स के लिए. ऑफ ऑनर, जो उनके क्वींस मेड ऑफ ऑनर, जो क्वींस की मेड्स हैं उनके लिए, जो सम्मानित मेड्स हैं उनके लिए क्या बना रही है? उनके गाउन्स पर एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं. टू वियर एट द नेक्स्ट कोर्ट बॉल. एंड दे वॉन्ट टू वियर दैट गाउन, वॉन्ट्स टू वियर दैट गाउन इन द कोर्ट, नेक्स्ट कोर्ट बॉल मीन्स इन द नेक्स्ट कोर्ट डांस. इन अ बेड इन द कॉर्नर ऑफ द रूम हर लिटिल बॉय इज लाइंग इल. और उसी रूम के कॉर्नर में एक बेड पे उसका जो सन है, बॉय है, वो ही इज लाइंग इल, वो बीमार लेटा हुआ है. ही हैज अ फीवर एंड इज आस्किंग हिज मदर टू गिव हिम ऑरेंजेस. उसे क्या है? उसे फीवर है और वो अपनी मम्मा से क्या मांग रहा है? ऑरेंज मांग रहा है. हिज मदर हैड नथिंग टू गिव हिम बट रिवर वॉटर, सो ही इज क्राइंग. एंड बट हिज मदर हैड नथिंग टू गिव हिम. शी इज सो पुअर दैट शी कैन नॉट फुलफिल हिज चाइल्ड डिजायर बट रिवर वॉटर. शी हैज नथिंग टू गिव हिम, ओनली शी हैज रिवर वॉटर टू गिव हिम, सो ही इज क्राइंग. स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, will you not bring her the ruby out of my sword hilt? So I am watching that she is so poor that she cannot give his son any food, so she is only giving him water. So I am very sad and I am crying. Swallow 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 little swallow, will you not bring her the ruby out of my sword hilt? क्या तुम मेरे स्वर्ड के हैंडल से वो रूबी निकाल कर उसे नहीं दे सकते? माई फीट आर फैस्टन टू द पेडेस्टल एंड आई कैन नॉट गो. आई कैन नॉट गो टू हर टू हेल्प हर बिकॉज माई फीट आर फैस्टन मीन्स माई फीट आर बाइंडेड हियर विद द बेस. पेडेस्टल मीन विद द बेस. सो यू प्लीज गो एंड हेल्प हर. यू टेक रूबी ऑफ माई स्वर्ड एंड गिव टू हर. आई एम वेटेड फॉर इन इजिप्ट सेड द स्वेलो. स्वेलो सेड माई फ्रेंड्स आर वेटिंग फॉर मी इन द इजिप्ट. माई फ्रेंड्स आर फ्लाइंग अप एंड डाउन द नील. दे आर फ्लाइंग अप एंड डाउन in the down the Nile river and talking to the large lotus flower. Soon they will go to sleep. और वो क्या कर रहे हैं? वो नील नदी है जो उसके ऊपर से इधर उधर उड़ रहे हैं और लोटस के फ्लावर के बारे में बात कर रहे हैं. Soon they will go sleep. और वो अब वो सोने चले जाएंगे. Means they are enjoying themselves and I also want to join them. द प्रिंस आज द स्वेलो टू स्टे विद हिम फॉर वन नाइट एंड बी हिज मैसेंजर. बट द प्रिंस सेट टू स्वेलो टू स्टे विद हिम फॉर वन नाइट एंड बी हिज मैसेंजर एंड यू बिकम माई मैसेंजर. द बॉय इज सो थर्स्टी एंड द मदर वॉज सैड. ही सेड बिकॉज
The boy is so thirsty and his mother is also sad. I don't think I like boys, answered the swallow. Swallow क्या आंसर दे? I don't think I like boys. मुझे नहीं लगता कि मैं बच्चों मैं लड़कों से बहुत लड़कों को बहुत पसंद करती हूँ. आई वॉन्ट टू गो टू इजिप्ट. आई डो ओनली वॉन्ट टू गो टू इजिप्ट. बट द हैप्पी प्रिंस लुक सो सैड दैट द लिटिल स्वेलो वॉज सॉरी. बट द हैप्पी प्रिंस लुक सो सैड. वो हैप्पी प्रिंस इतना सैड दिख रहा था. द लिटिल स्वेलो वॉज सॉरी. द लिटिल स्वेलो ने क्या फील किया? उसके लिए बहुत दुख फील किया. इट इज वेरी कोल्ड हियर ही सेड. क्या कहा उसने? इट इज वेरी कोल्ड हियर. बट ही एग्रीड टू स्टे विद हिम फॉर वन नाइट एंड बी हिज मैसेंजर. आफ्टर वॉचिंग दैट किंग प्रिंस इज वेरी सैड. ही एग्रीड बट वेदर इज ऑल्सो वेरी कोल्ड. ही कैन नॉट टॉलरेट द कोल्ड वेदर. बट बिकॉज ऑफ किंग सैडनेस ही एग्रीड विद हिम एंड ही स्टेड for one night and becomes the messenger of happy prince. Thank you little swallow, said the prince. Prince ne kya kaha? Thank you little swallow. The swallow picked out the great ruby from the prince's sword and flew away with it in his beak. Usne kya kiya? Prince ke sword ke handle se wo ruby nikala aur usko apne chonch mein leke beak mein leke ud gaya. Na? Flew away with it in his beak over the roofs of the town. उस टाउन की छतों पे से होते हुए उड़ गया. He passed by the cathedral tower where the white marble angel were is sculptured. ना और कहाँ से उड़ा? Cathedral tower से, means church के tower के ऊपर से भी उड़ा. और वो कैसे बने थे? White marble angels. उसके जो white marble थे उस पर क्या बने हुए थे? जो white मार्बल पर एंजल्स की जो पिक्चर थी उसको क्या की गई थी? कर्व की गई थी ना, कर्व्ड की गई थी. जो उसको क्या कहते हैं कि नक्काशी की गई थी इन हिंदी. ही पास बाय द पैलेस. ही पास बाय द पैलेस एंड हर्ड द साउंड ऑफ डांसिंग. ना ही ऑल्सो पास. ही ऑल्सो फ्लू पास बाय द पैलेस एंड हर्ड द साउंड ऑफ डांसिंग. अ ब्यूटीफुल गर्ल केम आउट ऑन द बालकनी विद हर लवर. और क्या देखा कि एक जो ब्यूटीफुल गर्ल थी वो अपने लवर के साथ बालकनी पर आई. आई होप माई ड्रेस विल बी रेडी इन टाइम फॉर द स्टेट बॉल. क्या हो उस क्या कह रही है? शी सेड. उसने क्या कहा कि आई होप, मुझे लगता है, मुझे आशा है कि आज जो स्टेट बॉल डांस होगा उसके लिए मेरा ड्रेस रेडी हो गया होगा. आई हैव ऑर्डर्ड फ्लावर्स टू बी एम्ब्रॉयडर्ड ऑन इट. मैंने क्या ऑर्डर किया है कि उस पे रेड, उस पे फ्लावर्स की एम्ब्रॉयडरी होनी चाहिए. बट द सी मिस्ट्रेस आर सो लेजी. लेकिन ये जो टेलर्स होते हैं वो बहुत लेजी होते हैं. ही पास्ड ओवर द रिवर एंड सॉ द लैंटर्न हैंगिंग ऑन द मास्ट ऑफ द शिप्स. और क्या देखा कि वो रिवर के ऊपर से भी उड़ के गई. और क्या देखा कि वो जो शिप के ऊपर जो लैंटर्न जलते रहते ना उनको भी हैंगिंग होके जो जलते उसको भी उसने देखा. एट लास्ट ही केम टू द पुअर वुमेन्स हाउस एंड लुक्ड इन. और लास्ट में वो कहाँ पहुंची? ही रीच्ड द पुअर वुमेन्स हाउस एंड लुक्ड इन. और उसने अंदर देखा. The boy was toasting feverishly on his bed. Now, the boy was suffering from fever and he was tossing. Tossing means moving left, right on his bed. And the mother had fallen asleep. Aur mummy kya ho gayi thi? So gayi thi. She was so tired because of tiredness. In he hopped and laid the great ruby on the table beside the woman's thimble. Na? कहाँ गई वो? वो अंदर फुदक के चली गई. And laid the great ruby. Na? कहाँ रखा ruby को? On the table beside the woman's thimble. Na? Woman के thimble means क्या होता है? जो जो embroidery करते हैं वो अपने
थंब में जो लगाते हैं कुछ औजार, अ काइंड ऑफ प्लास्टिक ऑब्जेक्ट टेलर्स यूज टू वियर, जो उसको अपने हाथ में लगा लेते तो जिससे उनके हाथ सुई सुई से इंजर्ड नहीं होते. देन ही फ्लू जेंटली राउंड द बेड, फिर वो धीरे से बेड की तरफ उड़ा. फैनिंग द बॉयज फोर हेड विद हिज विंग्स, और बॉय के फोर हेड पे उसने अपने पंखों से क्या किया, थोड़ा सा फैन चलाकर हवा किया. हाउ कूल आई फील, सेड द बॉय. देन द बॉय सेड, हाउ कूल आई फील नाउ, आई एम फीलिंग वेरी कूल, आई मस्ट बी गेटिंग बेटर, अब मैं धीरे धीरे क्या हो रहा हूँ, धीरे धीरे अच्छा हो रहा हूँ. एंड ही सैंक इन टू अ डेलीसियस स्लम्बर, और जैसे उसको थोड़ा सा रिलीफ महसूस हुआ, वो क्या हो गया, एक अच्छी सी डीप स्लीप में सो गया. देन द स्वेलो फ्लू बैक टू द हैप्पी प्रिंस एंड टोल्ड हिम वॉट ही हैड डन, और फिर वो स्वेलो अगेन अपना काम पूरा करके अगेन शी रिटर्न टू द हैप्पी प्रिंस, सी केम बैक टू द हैप्पी हैप्पी प्रिंस एंड सेड वॉट ही हैड डन. इट इज क्यूरियस ही रिमार्क, क्या कहा उसने, इट इज वेरी क्यूरियस, बहुत ही जिज्ञासु काम था ये. बट आई फील क्वाइट वार्म नाउ ऑल दो इट इज सो कोल्ड, बट वेदर इज सो कोल्ड ऑल दो आई एम फीलिंग वेरी वार्म, वेदर कोल्ड है लेकिन फिर भी मुझे अब बहुत अच्छी अच्छा महसूस हो रहा है, मुझे ठंडी नहीं लग रही. क्यों, वाई वाई शी इज सेइंग दिस, बिकॉज शी हैज डन अ गुड जॉब, शी हैज डन अ बिकॉज ही हैड डन अ ग्रेट जॉब. दिस इज बिकॉज यू हैव डन अ गुड एक्शन, सेड द प्रिंस, प्रिंस ने क्या कहा, हाँ बिकॉज यू हैव डन अ गुड एक्शन. एंड द लिटिल स्वेलो बिगेन टू थिंक एंड देन फेल अस्लीप, फिर लिटिल स्वेलो क्या करती है, फिर वो सोचना शुरू करती, बिगेन टू थिंक एंड फेल अस्लीप, थिंकिंग ऑलवेज मेड हिम स्लीपी, थिंकिंग जब भी वो थिंकिंग करता है तो क्या होता है, वो सो जाता है. व्हेन डे ब्रोक ही फ्लू डाउन टू द रिवर, जब दिन हुआ नेक्स्ट डे इन द मॉर्निंग ही फ्लू डाउन टू द रिवर, हैड अ बाथ, और वहां जाके उसने क्या लिया, बाथ लिया. टू नाइट आई गो टू इजिप्ट, सेड द स्वेलो, ना क्या कह रहा है, टू नाइट आज की रात तो मैं इजिप्ट चला जाऊंगा. एंड ही वॉज इन हाई स्पिरिट्स एट द प्रॉस्पेक्ट, ना प्रॉस्पेक्ट मीन्स द पॉसिबिलिटी ऑफ समथिंग अकरिंग, और वो ही वॉज इन हाई स्पिरिट एट द प्रॉस्पेक्ट, और ये सोचकर वो बहुत ही हाई स्पिरिट, मतलब उसे पूरी उम्मीद थी कि आज मेरी ये इच्छा पूरी हो जाएगी. ओके ओके फ्रेंड्स, नाउ आई एम स्टॉपिंग एंड आई विल गिव द रेस्ट ऑफ द चैप्टर एक्सप्लेनेशन इन नेक्स्ट वीडियो, अदरवाइज इट विल बिकम अ वेरी लार्ज वीडियो एंड इट विल बिकम बोरिंग, सो यू एंजॉय इट एंड टुमारो आई विल गिव यू रेस्ट ऑफ द चैप्टर्स एक्सप्लेनेशन. ओके थैंक यू, हैव अ नाइस डे.